नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल बॉस में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसे 3D रिंगटोन के बारे में बताने वाला हूं जिसको आप अपने अलग अलग कॉन्टैक्ट पर अलग अलग रिंगटोन सेट कर पाएंगे, वो भी 3D में। और जब ये रिंगटोन आपके मोबाइल में बजेगी तो कोई भी आपसे ज़रूर पूछेगा कि ये 3D रिंगटोन आप कहाँ से लाए, मुझे भी दे दीजिए, क्योंकि ये है ही बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त, जो कि आपके मोबाइल में चार चांद लगा देगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखना, हो सके तो लाइक करना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अभी के अभी, क्योंकि आज आपको बहुत ही ज़बरदस्त 3D रिंगटोन के बारे में पता चलने वाला है। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, ओके। और इस एप्लीकेशन के अंदर बहुत सारी 3D रिंगटोन मिलेगी आपको, लेकिन जो बेस्ट 3D रिंगटोन है, सबसे ज़बरदस्त, वो मैं आपको बताऊंगा। तो एप्लीकेशन का नाम है 3D साउंड रिंगटोन, जिसकी 4.2 की रेटिंग है, ओके। देख लीजिए, 3D साउंड रिंगटोन एप्लीकेशन का नाम है। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। आप इसको ओपन करेंगे, जब आप इसको पहली बार ओपन करेंगे, इस तरीके से ओपन हो जाएगी एप्लीकेशन। और इसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है 3D साउंड रिंगटोन पर। और इसके बाद इस एप्लीकेशन के अंदर जितनी भी 3D रिंगटोन है वो सारी आ जाएगी। तो यहाँ पर बहुत सारे 3D रिंगटोन है, लेकिन आपको एक जबरदस्त 3D रिंगटोन के बारे में बताऊंगा जो कि बहुत ही कमाल की है। तो सबसे पहले आपको बता दूं, यहाँ पर मैं सपोज कीजिए आपको कोई सी भी 3D रिंगटोन अच्छी लग रही है, जो मैं बताऊंगा वो तो बताऊंगा ही, लेकिन इसका कुछ फीचर बता दूं। फीचर क्या है कि आप इन सभी 3D रिंगटोन को अपने अलग अलग कॉन्टैक्ट पर सेट कर सकते हो। आप यहाँ पर देख सकते हो, पहले रिंगटोन है, रिंगटोन पर भी सेट कर सकते हो, अलार्म पे भी सेट कर सकते हो, नोटिफिकेशन पर यानी कि मैसेज वगैरह वगैरह पर भी सेट कर सकते हो। और यहाँ पर कॉन्टैक्ट है, यानी कॉन्टैक्ट वाइज किस कॉन्टैक्ट नंबर पर कैसे रिंगटोन रख सकते हो आप, वो भी अलग अलग सेट रख सकते हो, ओके। तो बस जिस पर भी आपको सेट करनी है उसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे, वो सेट हो जाएगी ऑटोमेटिक, ओके। तो चलिए अब आपको बताता हूँ कि बेस्ट 3D रिंगटोन कौन सी है। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा नीचे की चल के आएंगे यदि इस एप्लीकेशन में, ओके। तो यहाँ पर आप देखेंगे लिखा हुआ है 3D म्यूजिक, ओके। ये वाली रिंगटोन 3D म्यूजिक वाली। तो यदि आप इसको रिंगटोन पर सेट करेंगे तो कमाल है दोस्तों। आप इसको बजा कर देखना, जब आप इसको बजाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लगेगी। और यदि मैसेज पर जब भी कोई आपका नोटिफिकेशन आएगा व्हाट्सएप पर या किसी पर भी, वहाँ पर एक कमाल की रिंगटोन लगाना चाहते हो तो यहाँ पर थोड़ा नीचे जाएंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है MSG, ओके। ये वाले रिंगटोन को आप सेट कर लेंगे नोटिफिकेशन पर, ओके। और उसके बाद देखना दोस्तों, जब भी आपके पास कोई मैसेज आएगा व्हाट्सएप का या फिर आपके पास कोई कॉल आएगी कहीं से भी, तो कितना ज़बरदस्त आपका मोबाइल लगने वाला है। इनको मैं बजाकर नहीं दिखा सकता बिकॉज कि कॉपीराइट आ सकता है, इसलिए आप इसको खुद ही एक बार चेक करके देखना, विश्वास करना, बहुत ही ज़बरदस्त रिंगटोन आपको मिलेगी, ओके। तो एप्लीकेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वीडियो को लाइक करके जाना। तो नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।